बाबा अगर केहू फार्म शुरू कर चाहे तो आप ओके क्या ज्ञान देबा कि वो भैंस से करो कि गाय से करो कि दोनों के मिला ले अपने आप जैसे करत हुआ? जैसे ऐसा है कि उसको जो अगर डेयरी पर दूध देना है, डेयरी पे दूध देना है, जैसे मान लीजिए अमूल पर देना है, हाँ, तब तो बाबा दूध के रेट को कैसे बढ़ाए हैं अपने, इनसे आप सीख सकते हैं कि दूध के प्रोडक्ट को मार्केट में अपने लॉन्च करिए और अच्छा रेट आपके दूध का मिल जाएगा। जितना लोग बाहर जाकर परिश्रम करते हैं, हाँ, अगर उतना परिश्रम घर पे करें तो उससे कम से कम 1.5 गुना 2 गुना जो है कि पैसा यहाँ आपको बचेगा। कितना दूध हो रहा है आपके पास? इस समय हमारे पास 40-42 लीटर दूध हो रहा है। और कृषि पालक खिलाते थे तब? कृषि पालक खिलाएंगे सर तो 50 हो जाएगा। 50 हो जाएगा? हाँ, उससे ऊपर ही जाएगा, नीचे नहीं रहेगा। गैया जो है कि कम रुपए में मिल जाती है। अच्छा, और भैंस का पैसा ज़्यादा लगता है। ज़्यादा लगता हाँ, है। तो और उन लोगों में दूध ज़्यादा है। हाँ, खैर फैट कम है लेकिन दूध ज़्यादा है। हाँ। वीडियो लोग यही से देखे ना कि हम के करे के हो, सब सोचला कि केहू ऐसा मिलो जो सही ज्ञान दे, सही बात बताओ कि सही में फायदा हो कि ना हो, कि जूठे फिर गोबर फेंकत रह कुछ भेटाई ना, तो यही से लोग वीडियो देखे आप जब। और नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार आपका फिर से एक और छोटे से डेयरी फार्म पे। दोस्तों अगर आपको शुरुआत करना है ना तो इससे अच्छा डेयरी फार्म या फिर इससे अच्छा एग्जाम्पल कहीं नहीं मिल सकता है, या मिल सकता है तो बड़े मुश्किलों से मिल सकता है। शुरुआती दौर के लिए या फिर यूँ कह लें कि जब व्यक्ति शुरू करना चाहता है ना तो उसको सटीक और अपने लेवल का फार्म चाहिए। तो उसी टाइप का ये फार्म है। तकरीबन 9 पशु हैं, 3-4 पशु सेल भी हो गए हैं। और बाबा के पास बहुत लंबा अनुभव है, कैसे दूध सेल करना है और दूध के मार्केटिंग को कैसे तगड़ा करना है, दूध का रेट कैसे अच्छा लेना है, सब इनके पास है। और इनसे आज हम लोग इनके अनुभव को जानने की कोशिश करेंगे। तो बाबा स्वागत है आपका। एक छोट सा परिचय आपन बता दें ताकि जे दर्शक हमारा देखा तो आपके जान जाओ, फिर हम उनके डेयरी के बारे में बात कर जाओ। परिचय तो मेरा नाम जो है कि महादेव यादव है जी, और मेरा ग्राम जो है विक्रमपुर है जी, थाना फूलपुर है जी, जिला बनारस है। जिला बनारस है और बाबा भोलेनाथ की नगरी है और सेम वही आपका नाम भी है? वही नाम भी है हमारा। वही नाम जी भी सर। है। तो कब से ही काम होता हो? ये तो काम साहब सर जो है कि हम बहुत पहले से ही करते हैं, लेकिन ये जो है कि अब बिजनेस पर्पज। हाँ, बिजनेस पर्पज तो मैं पहले से ही करता था। अच्छा, घर से 5-6 रखते थे, लेकिन अब जो है कि करीब 1 साल से जो है कि इन लोगों को बढ़ा दिए हैं। जी सर। जब से अमूल का डेयरी खुला है उसमें दूध से थोड़ा दिक्कत होता था, बिजनेस में हमारे घाटा जाता था, इसलिए हम इसको बढ़ा दिए हैं। अच्छा, पहले आपकी डेयरी थी जी, तो वहाँ पे आप बाहर से दूध खरीदते थे? बाहर से दूध गांव से ले लेते थे। अच्छा, और अमूल का कलेक्शन यहाँ पे नहीं था सेंटर, तो आराम से दूध मिल जाता था? मिल जाता था अच्छा रेटों पे जी, और कम रेटों पे बढ़िया दूध मिल जाता था। अच्छा, और इस समय जो है कि ज़्यादा पैसा देना पड़ रहा है और दूध रेट ज़्यादा देना है। हाँ, और माल गड़बड़ मिल रहा है, दूध भी सही नहीं मिल रहा है। और उस विश्वास को उस दुकान, जैसे बाबा का दुकान है, वहाँ पे दही और मक्खन, छाछ, पनीर यही सब देते हैं ना जी। तो इनका एक काम है और बड़ा विश्वास के साथ ये काम करते हैं। बड़ा नामी गिरामी इनकी दुकान है। कै साल से दुकान चल रही है आपकी वाली? वो दुकान चल रही है करीब 6-7 साल हो गया। 7 साल से? जी सर। तो वहाँ की विश्वसनीयता बनी रही, इसलिए आप खुद के दूध का प्रयोग करते हैं? जी, खुद घर पे गाय भैंस बढ़ा लिए। हाँ, इस समय कितनी गाय भैंस आपके पास है? इस समय जो है कि मान लीजिए 3 गैया है, 3 भैंस है, 6 गैया है। 3 भैंस 6 गैया। अच्छा, गाय ज़्यादा काहे रख ले, भैंस कम काहे है? ऐसा है कि गैया जो है कि कम रुपए में मिल जाती हैं। अच्छा, और भैंस का पैसा ज़्यादा लगता है। ज़्यादा लगता हाँ, है। तो और उन लोगों में दूध ज़्यादा है। हाँ, खैर फैट कम है लेकिन दूध ज़्यादा है। हाँ, गाय में। हाँ, भैंस में फैट है लेकिन उतना दूध नहीं है, इसलिए गैया ज़्यादा रख लिए हैं। अच्छा, ये प्रश्न पूछने का मेरा बस एक उद्देश्य था ना कि बाबा ऐसा क्यों कर रहे हैं, तो मुझे पता था कि ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि गाय कम पैसे में मिल जाती है, गाय दूध ज़्यादा देती थी। जी, एक भैंस खरीदने जाएंगे उतना में आपको तकरीबन 2 से 3 गाय मिल जाएंगी। 2 मिल जाएंगी, कम से कम 2 मिल जाएंगी। अच्छी गाय 2 मिल जाएंगी। अच्छी 2 मिल जाएंगी जी, और दूध भी हमको ज़्यादा मिलेगा। दूध ज़्यादा मिलेगा। मगर गाय के साथ एक समस्या है कि गाय थोड़ा सा सूखने के बाद बिकती कम है, रिवैल्यू कम है गाय का। भैंस का रिवैल्यू ज़्यादा है और गाय के दूध में थोड़ा सा फैट कम है।
मगर आप वहाँ पे छेना वाले सेक्टर में जाते हैं, जब गाय के दूध से छेना निकालते हैं तब आपके लिए सही है। हाँ सही है। और भैंस में? भैंस में जो है कि वो पनीर ज़्यादा पड़ता है, उसमें माल फैट ज़्यादा पड़ता है ना। फैट ज़्यादा पड़ता है। तो भैंस के दूधों का क्या करते हैं आप? पनीर बनाते हैं? पनीर बनाते हैं, दही जमाते हैं। दही जमाते हैं। और गाय वाले का भी पनीर? हाँ, गाय का भी पनीर दबा लेते हैं। अच्छा, जैसे बाबा 1 किलो दही जमाव में कितना दूध लग जाता है? 1 किलो दही जमाने में करीब 1100 साढ़े 1100 कुछ। चलिए हम 1200 मान लेते हैं। 1200 मान लीजिए। 1 किलो दही का दाम कितना हो? 1 किलो दही का दाम 100 रुपये। 100 रुपये। तो इस हिसाब से मान के चलिए कि आपका दूध का रेट अच्छा खासा हो जाता है, तकरीबन 78 करीब मिल जाता है। हाँ। लीटर के हिसाब से अगर थोड़ा सा आप मेहनत कर लेते हैं तो। जी। अच्छा, पनीर क्या रेट है? पनीर 300। पनीर 300 अब बिक जाता है आराम से? आराम से। अच्छा, कितना पनीर सेल कर देते हैं दुकान से? करीब 15-20 किलो सेल कर लेते हैं। 15-20 किलो। हाँ। तो बाबा दूध के रेट को कैसे बढ़ाए हैं अपने, इनसे आप सीख सकते हैं कि दूध के प्रोडक्ट को मार्केट में अपने लॉन्च करिए और अच्छा रेट आपके दूध का मिल जाएगा। अच्छा, फीड में क्या देला है आप? फीड में ही भक्का चोकर, रहर की चूनी, चना की चूनी। अच्छा। पशु आहार देते हैं। अच्छा। और एक लड़का लाया था, वो कृषि पालक। हाँ। वो तो एक ही 2 बैग मिला, उसके बाद मिला ही नहीं। कैसा रिजल्ट रहा बाबा का? उसका रिजल्ट तो बहुत बढ़िया था, उसका तो फैट बहुत बढ़िया था, लेकिन मिल ही नहीं रहा है, तो खिलाएंगे कहाँ से? ये कंप्लेन है आपकी ना? जी सर। ये शिकायत है कृषि पालक के सभी टीम से, चाहे वो सेलर टीम हो चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग टीम हो, कि आप लोग कृषि पालक सही तरीके से उपलब्ध कराइए। देखिए बाबा को बहुत उससे अच्छा रिजल्ट था। और इस समय कितना दूध हो रहा है आपके पास? इस समय हमारे पास 40-42 लीटर दूध हो रहा है। और कृषि पालक खिलाते थे तब? कृषि पालक खिलाएंगे सर तो 50 हो जाएगा। 50 हो जाएगा? हाँ, उससे ऊपर ही जाएगा, नीचे नहीं रहेगा। क्या बात। और रेट में क्या है उसका? उस रेट तो लगभग चोकर भक्का से मिलाया जाए तो लगभग करीब बराबर है, बल्कि भक्का चोकर ज़्यादा रेट में पड़ जाएगा। क्या बात। और किसान, देखिए जो एक कृषि पालक है ना, इसका नाम भी बड़ा सही है, कृषि पालक। जो किसानों को पाल दे वही कृषि पालक है। मगर एक ही इनके साथ समस्या है कि फीड मिल ही नहीं रही है, और एक पूरे टीम से कंप्लेन है हमारी, और बाबा की भी शिकायत है, और बहुत तगड़ी शिकायत है, बहुत नाराज़गी है कि भैया 2 बैग मिला और 2 बैग से मिल नहीं पाया, क्योंकि 30 किलोमीटर 40 किलोमीटर दूर जाना पड़ता है। जी सर, वहाँ जाना पड़ता है। और अकेले आदमी क्या करे? गाय भैंस पालें कि उधर दुकान देखें कि फीड खरीद करके लाएं? जी तो समस्या होती है, और एक कट्ठा पैसा हो नहीं पाता है कि एक गाड़ी गिरवा लें। एक गाड़ी के लिए पैसा चाहिए, पैसा चाहिए। तो आप सहजता से उपलब्ध कराइए। आपकी फीड बहुत अच्छी है, बनारस के लोग पसंद कर रहे हैं, और जिसको बनारस में प्यार मिला उसको पूरे भारत में प्यार मिलता है, कोई संदेह नहीं। ये बाबा भोलेनाथ की नगरी है। जी सर। और मतलब अच्छा फीड थी। चलिए बाबा, अगर केहू फार्म शुरू कर चाहे तो आप ओके क्या ज्ञान देबा कि वो भैंस से करो कि गाय से करो कि दोनों के मिला ले अपने? आप जैसे करत हुआ, जैसे ऐसा है कि उसको जो अगर डेयरी पर दूध देना है, डेयरी पे दूध देना है, जैसे मान लीजिए अमूल पर देना है, हाँ, तब तो वो जो है कि भैंस रखे। अच्छा। गैया का फैट कम पड़ेगा, भैंस का ज़्यादा पड़ेगा। अच्छा। अगर मान लीजिए पर्सनल अपना प्रयोग करना है, हाँ, तो भैंस रख सकता है, गैया भी रख सकता है। भैंस रख सकता है, गैया भी रख जी सकता है। सर। जी। अच्छा, यही 10,000 20,000 15,000 जाके बाहर जाके दिल्ली बम्बई मतलब जाके कमात है बेचारा, बड़ा मेहनत से घर परिवार से दूर रह के, तो का डेयरी फार्म में मतलब डेयरी फार्म खोल के घरे रह के एक ठीक ठाक इनकम कल जा सकेला? बहुत ज़्यादा कर सकला सब। जितना लोग बाहर जाकर परिश्रम करते हैं, हाँ, अगर उतना परिश्रम घर पे करें तो उससे कम से कम 1.5 गुना 2 गुना जो है कि पैसा यहाँ आपको बचेगा। अच्छा। जी सर। बाकी लोग कह रहे हैं कि डेयरी फार्म फेल बिजनेस हो, तो कहाँ से चूक हो जाए कि लोग फेल हो जाना? ऐसा है सर कि अगर मजदूरों के ऊपर रहेगा तब तो फेल हो ही जाएंगे। अच्छा। अगर उसमें पर्सनल अपना लपटे रहेंगे, जैसे अपना है मजदूरों को करे, ये करो वो करो, तब तक तो ठीक है। नहीं, पर्सनल अपना मेहनत सर करेंगे तो जो है कि कभी फिट नहीं जाएगा। अच्छा, गाय में क्या समस्या है? गाय में समस्या कुछ नहीं है, केवल उसमें फैट कम पड़ता है। रिपीट वाली समस्या? रिपीट वाली समस्या तो मान लीजिए भैंस में भी पड़ता है। अच्छा। गैया में भी पड़ता है। अब जैसा जो है कि उन लोगों का खान पीन जैसे होता है,
हाँ, तो इसे अपना करने अगर खान पीन सही है तो रिपीट की भी समस्या ना हुई। चलिए, इसका मतलब बाबा के पास बहुत अनुभव है। अगर आप बैलेंस डाइट देते हैं तो फिर रिपीट वाली समस्या भी गायों में नहीं होती है। बस आपको एक सही जानकारी और सही फीड का चुनाव करना पड़ेगा। जी सर जी। और आप कुछ कहल चाहबा जे वीडियो देखल चाहत है? अच्छा, वीडियो लोग यही से देखे ना कि हम के करे के सब सोचला कि केहू ऐसा मिलो जो सही ज्ञान दे, सही बात बताओ कि सही में फायदा हो कि ना हो, कि जूठे फिर गोबर फेंकत रह कुछ भेटाई ना, तो यही से लोग वीडियो देखे। आप जब परिश्रम करेंगे आदमी तो उसको क्यों नहीं फायदा होगा। अच्छा, अब ये सोचो कि हमारे कपड़े में जो है कि गोबर नहीं लगे, झोली नहीं लगे, हमको फायदा मिल जाए। जैसे कहावत है कि पानी में हाथ मत डालो और सौरी पा जाओ, तो कहाँ से मिलेगा। जब उसमें डालोगे हिल्ले में हाथ तो न, कैसे कीचड़ में डालोगे सर तभी न मछली मिलेगी। तो उसी तरह जब ये इन लोगों का कीचड़ जो है कि लगाएंगे तभी फायदा है। अच्छा, वह कीचड़ साफ वाली जन बात है ना, अगर हम खूब टाई बेड लगाए के एक ठेसी के कमरा में बैठ के 10,000 पावत हैं तो अगर कोनो मतलब ना हमका इतने से गोबर फेंक के अगर 25-50 हज़ार घरे बैठ के अपने परिवार में रह के कमा लेते हैं तो उससे बढ़िया कुछ ना हो। कुछ नहीं साहब, कुछ ना हो। चलो, वह बड़ा अच्छा लगल आपसे बात करके। एक छोट सा वीडियो रहल बस लोगन के एगो मतलब मोटिवेशन खातिर कि भाई दिखाई धंधा बढ़िया है कि आप कर सकेला। ये तरीके से अगर दूध बेचबा तो ठीक ठाक रेट भी मिल जाए। पर डे कितना दूध हो जाता अपने यहाँ? पर डे इस समय 40 लीटर। जी सर, मतलब तकरीबन वो महीने का 1 कुंटल 30 मतलब ठीक ठाक हो जाता है। हाँ। 4-3-12 यानी 1200 लीटर। 1200 लीटर। चलिए दोस्तों, बाबा रहे और इनका एक छोटा सा अनुभव रहा, इसको हम आपके बीच में, इनके अनुभव को आपके बीच में शेयर करिए। और बहुत बहुत धन्यवाद। और कृषि पालक की टीम से फिर से एक बार हमारा आग्रह है कि बाबा तक कृषि पालक पहुंचाएं, क्योंकि बाबा बड़े नाराज़ हैं। वो बाबा जान गए कि हम लोग कृषि पालक की टीम है तो मिलने पे उखड़ गए कि यार कृषि पालक यहाँ पे मिल नहीं रही है। तो कृषि पालक उपलब्ध कराइए और बनारस में बड़ा इसका मांग है, तो इसको आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।